एयरपोर्ट बोल चुका है, देखिए से सामान निकालेगा। कोरोना से बचने के लिए Now it's time to put on the mask. कैसा लग रहा है आपको मास्क पहन के? Not comfortable at all. चीज़ है ऐसे करो। Guys, what is up and welcome back to my channel. Today is 28th March and home quarantine कितना दिन हो गया पता नहीं हम, लेकिन कब से हुआ था वो भी याद नहीं है। तो 28th मार्च है आज, तो कितना 4-5 एक हफ्ता हो गया शायद क्वारंटीन का। तो अपना घर से तो बाहर नहीं निकलने बोल रहे, लेकिन हम लोग अपना सराउंडिंग में ही है, हम लोग घर का सराउंडिंग में ही है, अपना कंपाउंड से बाहर नहीं जा रहे। तो घर में बैठ के बोर हो रहा था, कुछ करने के लिए है नहीं। सो हम लोग अपना पोन में मछली मारेगा अभी। मैं तो जाल फेंकने नहीं आता है, तो इसलिए एक एक्सपर्ट को हायर किया है, नाम है तना नितुल। तेरा अभी जाल मारेगा। किसको? ओ होगा रुको कोनों में वाह यो हिल बड़ा पकड़ के बाहर करो, पानी भी लेकिन एकदम तो मारना ही है। देखो अरे बड़ा है दे आज का हंटिंग टाइम पास। पकड़ क्या बैठेगा? ओ ये क्या मछली है? ये पंपलेट मर गया। कैसे मरे थे? इस साइड कितना है? मछली फेंक दो, मछली बांध को ना पहले, मछली पर मर जाएगा। अच्छा मैं जाल फेंकने से मछली मारता है ना, गुत्थी से मारता में लगते हैं, उसके लिए जाल नहीं फेंकना है, खींचना है। ओ यहाँ लेके किचड़ तो ऊपर नहीं बारी क्या किचड़ सब जाना मछली मरेगा। वाह या मछली मरेगा। देखो सब डाल जल्दी डाल दो अंदर। जाल को वो उधर हटो अंदर में हो जाएगा। रुको जाल को हटो, पानी में रख के नहीं भरा। जाल को पानी में रखो ना, उसको दो अंदर पे। हो गया ना? यार एक तो सबसे बड़ा है। जाल को उधर बंद रख दे। और मारो ना। या अरे मारो कुछ ला नहीं
नहीं खाते यो ये सबसे बड़ा वाला है, बाकी सब छोटा छोटा है। आज के लिए डिनर के लिए इतना काफी है। क्वारंटीन बोलते हैं तो ना, मार्केट भी बंद रहते हैं, सब्जी भी नहीं मिलते, तो क्या करेगा अपना फार्म से। इस काइंड ऑफ फार्म।